फेसबुक स्टोरी साउंड प्रॉब्लम। यहाँ पे आप अपने फेसबुक पर क्लिक करते हैं और किसी की भी स्टोरी यहाँ से देखते हैं इस तरीके से, तो उसमें आवाज़ नहीं आ रही होगी। ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे स्टोरी का जो सॉन्ग होगा वहाँ पे आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा, या फिर यहाँ पे कोई भी म्यूजिक वगैरह है वो आपको यहाँ सुनाई नहीं दे रहा होगा। यानी कि किसी भी स्टोरी को आप प्ले कर रहे होंगे तो उसकी आवाज़ आपको सुनाई नहीं दे रही होगी। तो ये प्रॉब्लम क्या आ रही है, इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, वीडियो बताते हैं। फर्स्ट आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर पे आना है। अगर आप एक एंड्रॉयड यूज़र हैं तो प्ले स्टोर में आइए और यहाँ पे आप सर्च कीजिए फेसबुक। ठीक है, जैसे आप सर्च करेंगे तो फर्स्ट आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा अपडेट, तो आप अपनी फेसबुक को अपडेट कर लीजिए। ठीक है, फर्स्ट आपको ये करना है। सेकंड, यहाँ पे आपको क्या करना है, अपनी फेसबुक को दबा के रखना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा एक आई बटन या एफ इन्फो। ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा फोर्स स्टॉप का यहाँ पे ऑप्शन, या फिर ऊपर नीचे आपको देख लेना है, उस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप आपको कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देगा स्टोरी, इस पे आपको क्लिक करना है और क्लियर कैच करना है, ना कि क्लियर डाटा। क्लियर डाटा मत कीजिए। ठीक है, उसके बाद आपको सिंपल से यहाँ से बैक होना है और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन पैनल को नीचे की तरफ खिसकाना है। यहाँ पे आपको फ्लाइट मोड पे क्लिक करना है इस तरीके से। थोड़ा आप वेट करेंगे, फिर से आप इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल से अपने फ़ोन के जो वॉल्यूम डाउन और अप बटन है, तो वॉल्यूम अप वाला बटन है उसे आपको दबा के रखना है और यहाँ पे आपको इसे फुल कर देना है। ठीक है, इस तरीके से सभी फुल कर देने हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको ये भी देख लेना है कि आपके फ़ोन में कहीं आपने DND मोड तो नहीं लगा दिया है। ठीक है, DND मोड यहाँ से आप बंद कर दीजिए। ठीक है, यहाँ पे आप डू नॉट डिस्टर्ब वाला जो होता है, ये वाला फीचर, यहाँ से आप इसे इस तरीके से बंद कर दीजिए। ठीक है, और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। अगर देखो फिर भी आपको प्रॉब्लम आएगी तो यहाँ पे फेसबुक के अंदर थोड़ा बहुत ग्लिच चल रहा होगा, वो ऑटोमेटिक सही होगा। ठीक है, और आज के दिन ये प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही है, तो ये ऑटोमेटिक सही हो जाएगी इतना कुछ करने के बाद, अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आए तो। ठीक है, जय हिंद।